नमस्कार दोस्तों, आज है मेरे टेरेस गार्डन का डे 3 और आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कुछ अपडेट्स। आप देख पा रहे होंगे टमाटर के साथ साथ मैंने यहाँ पर इस तरह से ये प्याज भी लगा दिए है ताकि टमाटर और प्याज एक साथ ग्रो कर सके। ये देखिए, और आप बीच में देखेंगे तो यहाँ पर भिंडी भी जर्मिनेट हो चुकी है, अगर आपको दिखाई दे रही है ये देखिए। और यहाँ पर मैंने कुछ धनिया के साथ मिर्चें लगा दी हैं और अब बारी है इन सबको भी रिपोर्ट करने की, तो अब मैं इनको कल ट्रांसप्लांट करूंगा। ग्रो से ही और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को फॉलो करें। राधे राधे।